पेपर जितने पतले आलू के मसालेदार पराठे बनाते हैं आज ये पेपर पराठा है। चक्की वाला आटा लिया है मैंने 1 कप, आर आटा या चलानी आटा 1 कप, नमक स्वाद अनुसार, 1 चम्मच घी और पानी के साथ इसका नरम आटा बना लिया। अब आलू की एकदम मसालेदार फिलिंग बनाएंगे। उबले हुए आलू, प्याज, कटा हुआ धनिया, अदरक, हरी मिर्च, लाल मिर्च पाउडर, कसूरी मेथी, अमचूर, काला नमक, भुना हुआ जीरा का पाउडर, कलौंजी, सफ़ेद नमक, इन सभी को मिक्स कर लिया। मसाला रेडी है। अब 2 पराठे बेल लीजिए, इसमें मसाला फैलाएंगे, दूसरा पराठा से इसको ढकना है और लंबा सा बेलना है। गरम तवे पर इसको सेकिए घी लगाकर। सेकने के बाद चिमटे से अलग कर लीजिए और फिर इसको रोल कर कर सर्व करिए। पेपर पराठे बिल्कुल रेडी है। देखिए कितने अच्छे बने हैं। फॉलो करें कुकिंग शुकिंग और ऐसी टेस्टी वीडियोस के लिए।